हेलो दोस्तों। आज हम बताएंगे कि अगर किसी कीबोर्ड माउस या किसी अन्य चीज़ का यूएसबी कनेक्टर ख़राब हो जाए या मान लो लूज हो जाए तो उसे रिप्लेस कैसे करें। अपन ओनली यूएसबी कनेक्टर को रिप्लेस करेंगे, न कि पूरी होल डिवाइस को। इसके लिए अपन शुरू करते हैं। तो मान लो ये है कोई कनेक्टर, ये ख़राब हो गया है, ये कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, मेरे कंप्यूटर से कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो ये पहले कीबोर्ड का कनेक्टर था, इसे हम जो कि एक केबल थी पूरी, उसे अपन पहले काट लेंगे। इसे रिप्लेस करने के लिए पहले काट लेंगे, थोड़ा सा मतलब 2-4 इंच छोड़ के इसे काट लेंगे। फिर इसका कनेक्टिविटी चेक करेंगे कि कौन सा वायर यूएसबी के किस वाले पार्ट किस वाले पोर्ट से कनेक्ट है। यूएसबी में 4 लाइन्स है, 4 वायर हैं, तो कौन सा वायर, ये 4 कलर के वायर हैं, इसमें है ब्लू, वाइट और रेड और ब्राउन। इनकी कनेक्टिविटी चेक करेंगे। इस कनेक्टिविटी कैसे चेक करेंगे? सिंपली एक डिजिटल मल्टीमीटर लेंगे, उसको जो पॉइंट्स होंगे यूएसबी में उसके टच करेंगे और वायर को एक एक वायर के टच करके देखेंगे। अब जिस वायर से ये बी बजती है, कनेक्टिविटी चेक करने के लिए अपन बी पे लगा लेंगे मल्टीमीटर को, तो वो अपना लिख लेंगे, इन सबको लिख लेंगे। फिर अब एक पुरानी यूएसबी केबल लेंगे जो कि अपने मोबाइल चार्जर की हो सकती है, जो ख़राब हो गई है, मतलब कनेक्ट नहीं हो पा रहा अपना मोबाइल, उससे चार्ज नहीं हो रहा, उसका भी यही करेंगे। उसके यूएसबी कनेक्टर को काटेंगे, उसकी फिर कनेक्टिविटी चेक करेंगे। इसकी कनेक्टिविटी चेक करने के लिए वैसे ही मल्टीमीटर का यूज करेंगे और इसकी कलर कोडिंग अपन लिख लेंगे कि कौन से कलर का वायर यूएसबी पोर्ट के कौन सी लाइन से कनेक्ट है। अब इन दोनों को लिख लिया है अपन ने, ये पहले ही मैंने लिख लिया है। अब इनके कलर्स को अपन कनेक्ट कर लेंगे। ये जैसे रेड का ग्रीन से करना है, वाइट का वाइट से करना है, ऑरेंज को ग्रीन वाले से करना है, ब्लू को ब्लैक वाले से करना है, तो ये सेम कनेक्शन हो जाएगा, जिससे कि जो 4 वायर है ना यूएसबी में, वो सेम मेथड से कनेक्ट हो जाएंगे अपने पीसी से। तो अब इनको कनेक्ट कर लेंगे अपन, जो कलर कोड अपन ने तैयार किया है। और ये देखो मैंने कनेक्ट कर लिया है, और अब इसे टेस्ट करेंगे कि अपना कीबोर्ड काम कर रहा है या नहीं। तो इससे मैंने पीसी से कनेक्ट किया, ये मेरा कीबोर्ड है, इसकी लाइट जल गई है और ये वर्क करने लग गया। मैंने कोई की प्रेस किया और ये देखिए, ये मेरा मॉनिटर वेकअप हो गया है। तो अभी इसे अपन सोल्डरिंग कर लेंगे और पैकिंग कर लेंगे किसी टेप से। थैंक यू।